दोस्तों, यह लड़का एक बहुत बड़ा आर्टिस्ट है। ये जो भी रोड पर बना देता है वह रियलिस्टिक दिखता है, जिससे कि इसके गांव वाले और दूध वाला, इसकी गर्लफ्रेंड, इससे बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। यहाँ तक कि इसके गांव के कुत्ते भी परेशान रहते हैं। तभी इसने अपनी बहन के बेडरूम में कुछ ऐसा बना दिया कि उसकी बहन शोक में चली गई। उसे देखने से जो अपनी माँ से दिल से प्यार करता है वह इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में मां लिखे। तो इसने अपनी बहन कमरे में अनाकोंडा बना दिया।